बादशाह एक दरवेश के पास गया जो किसी खास बिरद में मसरूफ था बादशाह उस दरवेश से इस गिरद की बाबत दरियाफ्त किया तो दरवेश ने बताया कि ये बिरद एक खास मौकिल को फला मकसद के लिए मुतहरक करता है बादशाह ने दरवेश से कहा कि मुझे भी इस गिरद की तालीम दो दरवेश ने कहा कि मैं ऐसा नहीं कर सकता बादशाह यह सुनकर वहाँ से रुखसत हुआ और किसी और से वही बर्द सीख कर उसने उसी दरवेश को अपने दरबार में बुलाया और उसको कहने लगा कि मैंने तेरा वर्द किसी और से सीख तो लिया है लेकिन जिस मकल का तूने जिक्र किया था वो न तो हाजिर होता है और न ही मेरा कोई काम करता है अब तू मुझे बता कि ऐसा क्यों है और इसका हल क्या है यानी मैं इस वर्द को पढ़ने में कहा गलती कर रहा हूँ और अगर तूने मुझे न बताया तो सजा के लिए तैयार हो जा दरवेश ये बात सुनकर मुस्कुराया और बादशाह के पास खड़े हुए सिपाही को हुक्म दिया कि वो बादशाह को फौरन गिरफ्तार कर ले सिपाही और बादशाह दोनों ने हैरत से दरवेश को देखा कि ये क्या कह रहा है शायद बादशाह के खौफ से इसका दिमाग उलट गया है दरवेश ने एक मरतबा फिर इंतहाई सख्त लहजे में सिपाही को हुक्म दिया कि वो बादशाह को गिरफ्तार कर ले मगर सिपाही अपनी जगह से एक इंच भी नहीं ला बादशाह की हैरत अब शदीद गुस्से में बदल चुकी थी बादशाह ने जलाल के आलम में उसी सिपाही को हुक्म दिया कि इस गुस्ताख को फौरी गिरफ्तार कर लिया जाए ये सुनकर शाही दरबार में मौजूद तमाम सिपाहियों ने अपने नेजों और तलवारों का रुख दरवेश की तरफ कर लिया और उसे चारों तरफ से घेर लिए ये देख कर मुस्कुराया और बोला सुन बादशाह जो मैंने इन सिपाहियों को कहा और जो तू उनको कहा वो एक ही हुक्म था अल्फाज और लहजा सब एक था लेकिन मेरी बात सुनकर ये एक सिपाही भी खामोश रहा जबकि तूने सिर्फ एक सिपाही को हुक्म दिया था लेकिन तेरा हुक्म सुनकर दरबार में मौजूद तमाम सिपाही फौरन हरकत में आ गए और मुझे एक आन में गिरफ्तार कर लिया बस फर्क हुक्म का नहीं है बल्कि तेरी और मेरी हैसियत का है यही सबब है कि तेरे वीर पढ़ने से वो मुक्किल हरकत में कभी नहीं आएगा क्योंकि रूहानी दुनिया में तेरी हैसियत सिफर है सवाल ये नहीं है कि आन में शिफा है या नहीं है सवाल ये है कि पढ़ने वाला किस किरदार का मालिक है और अल्लाह से किस कदर गुरबत रखता है किताबों से कापी पेस्ट करके आमाल किताबों या फेसबुक पर नकल करने से कोई भी शख्स इस दुनिया में तो मशहूर हो सकता है लेकिन ये लाजमी नहीं कि अल्लाह उसको लोगों की निजात का वसीला भी मंतखब कर ले ऐसे में मसला आयात या नकोश की रूहानियत का नहीं है बल्कि आमिल के आमाल उसकी नीयत और ईमान का है